तो दोस्तों, अगर आपके भी ब्लूटूथ स्पीकर में इस टाइप से यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आपके ब्लूटूथ स्पीकर में भी डिस्टॉर्शन आ रहा है या फिर बोल सकते हैं फटी फटी सी आवाज़ आ रही है, तो आपको यहाँ पर एक बार उसे ओपन करके चेक कर लेना है। तो ये जो साइड में जो ये रबड़ लगा हुआ है, ये जो है फटा हुआ हो सकता है। तो इस पर जो है आपको फेविक्विक की मदद से जो है आपको इसे चिपका लेना है। और ध्यान रहे कि ये जो है आपको निकालना नहीं है, इसका रबड़ बैंड इसी को पर जो है चिपका देना है, वरना आपका बेस वगैरह जो है वो कम हो सकता है। और चारों तरफ से पूरा का पूरा भी नहीं चिपकाना है, इससे जो है बेस दब सकता है हमारा। तो इसको जो है हम पूरी तरीके से यहाँ पे चिपका देंगे इस टाइप से, जैसे मैंने ये कर रखा है। दूसरी बात ये है कि कभी भी अगर आप म्यूज़िक प्ले करते हो तो पहले वॉल्यूम को कम किया कीजिए, उसके बाद जो है आप यहाँ पर वॉल्यूम को बढ़ाइए म्यूज़िक को प्ले करके। साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि जो है हम कपड़ा अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये स्पीकर से टच ना हो, वरना डिस्टॉर्शन हो सकता है।